हेलो, नमस्कार दोस्तों। मैं आपका दोस्त अमित। मेरे यूट्यूब चैनल अमित मुरारी ऑटो में आपका स्वागत है। दोस्तों प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिए ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो दोस्तों आज एक कॉमन प्रॉब्लम लेके आया हूँ, जो आप प्रॉब्लम भी नहीं है पर आप समझोगे तो प्रॉब्लम है, तो प्रॉब्लम है। तो बिल्कुल इजी मैं आपको एक हिंट दूंगा कि आज आप क्या करते हैं मॉर्निंग टाइम में, जब सुबह क्लच दबाते हैं और ये गियर लगाते हैं ऐसे, फर्स्ट फर्स्ट गियर लगाते हैं ऐसे नीचे, तो क्या होता है गाड़ी अपने आप झटका मार के एकदम आगे निकल जाती है, एकदम झटका मार के बंद हो जाती है। तो दोस्तों ये ज़्यादा प्रॉब्लम कब आती है? ये ज़्यादा प्रॉब्लम सर्दियों में आती है। तो इसका मैं आपको आज सोल्यूशन बताता हूँ कि सबसे पहले आपने किसके लिए क्या करना है कि आपकी गाड़ी सुबह के टाइम ऐसे ना करे। सर्दी में दोस्तों क्लच प्लेट ना ऑयल गाढ़ा हो जाता है और सर्दी में क्लच प्लेट चिपक जाती है। तो क्लच प्लेट चिपक जाने के कारण गियर एकदम क्लच एकदम रिलीज़ नहीं होता और गियर एकदम खड़क से आवाज़ करता है और गाड़ी बंद हो जाती है। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना होता है, सबसे पहले आप अपनी गाड़ी को स्विच ऑफ कर लीजिए। सुबह सुबह आप अपनी गाड़ी को ऐसे फर्स्ट गियर में डाल लेंगे और क्लच भी दबा लेंगे। फर्स्ट गियर में डाल के देखिए दोस्तों, क्लच दबा लेंगे और खड़ी गाड़ी को थोड़ी देर आगे पीछे, हम थोड़ी गाड़ी को खड़ी गाड़ी को आगे पीछे ऐसे करेंगे। मैं आपको करके दिखाता हूँ। खड़ी गाड़ी को मैं आगे पीछे करके दिखाता हूँ आपको। तो देखिए दोस्तों इसमें कैसे करना है। सुबह सुबह के टाइम अपनी गाड़ी को फर्स्ट गियर में डाल लेंगे और क्लच दबा के इसको आगे पीछे करेंगे ताकि जो आपकी क्लच प्लेट चिपकी हो वो इसको छोड़ दे। क्लच प्लेट आपस में जो चिपक के हट जाए, चिपकने से फिर इसको न्यूट्रल कर देंगे और उसके बाद आप बाइक चलाएंगे तो देखेंगे बिल्कुल भी क्लच आपका झटका नहीं मार रहा। अगर वो आपकी बाइक फिर भी झटका मार रही है तो आपको क्या करना है, आपको क्लच को टाइट करना है। आप इसको इतना खोलते जाएंगे इधर से, उतना आपका क्लच टाइट हो जाएगा। देखिए उतना क्लच आपका टाइट हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों उतना क्लच आपका टाइट हो जाएगा। पर ध्यान रखना है क्लच दबा के आपकी किक फ्री होनी चाहिए और थोड़ा सा इसमें फ्री प्ले बहुत ज़रूरी है। क्लच को आपने टाइट करा दिया या खुद भी कर रहे हैं तो इतना ध्यान रखना है कि इसमें इतना फ्री होना चाहिए। गाड़ी आपकी यहाँ छूटनी चाहिए, नहीं कि बिल्कुल जड़ में। इससे क्या होगा, अगर आपकी गाड़ी बिल्कुल यहाँ पे छूटती है तो ठीक है, अगर आपकी गाड़ी बिल्कुल आगे छूटती है तो भीड़ भाड़ में कहीं बाज़ार में आपको क्लच दबाना पड़ा तो आपकी प्लेट आपस में फ्रिक्शन करती रहेगी और आपस में जल्दी ख़राब होगी और जल्दी जल जाएगी प्रेशर प्लेट, क्लच प्लेट। तो दोस्तों फ्री प्ले बहुत ज़रूरी है क्लच में, ये ध्यान देने योग्य बात है। इसमें कम से कम इतनी फ्री प्ले होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ क्लच इस्तेमाल नहीं कर रहा है और गाड़ी जाके मेरी यहाँ छोड़ती है। तो दोस्तों क्लच भी किक मारने पे आपका फ्री होना चाहिए, किक बिल्कुल क्लच दबा के, और जो फ्री प्ले है वो कम से कम थोड़ी सी फ्री प्ले जरूर होनी चाहिए। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिए, और जानकारी कैसी लगी और आजमा के देखिए, ये बहुत अच्छा काम करेगी। अगर सर्दी में, मैं ठंडों में जब आपकी गाड़ी सुबह ठक से गियर लगाने पे जाती है। मैंने आपको यूसी मॉडल का बताया दोस्तों, देखिए आजमा के देखिए और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। थैंक यू।